आते टाइम बैठेंगे, ठीक है? वहाँ पे फोटो लेंगे, ठीक है? लो मम्मा बहुत ज़्यादा तो लोग जड़ी बूटी होते हैं, हाँ कीड़ा जड़ी होता है ना, अपने यहाँ पे होता है, मतलब जंगल में होता है यहाँ बर्फ होती है, मगर यहाँ भी रुक जाएगा, यहाँ तभी लोग नहीं दिख रहे ना वो अब मक्खी आ रही है। अबे